अगर मैं आपके ऊपर चाकू से घाव करूँ तो आपके अंदर से खून निकलेगा, लेकिन अगर यही घाव पेड़ों के ऊपर किया जाता है तो उनसे क्या निकलता है? कोको कोला। हाँ, पेड़ों के अंदर से कुछ भी नहीं निकलता है, लेकिन अगर पेड़ों के ऊपर घाव करने से खून निकलने लग जाए तो आपका क्या रिएक्शन होगा? जी हाँ, हमारी इस दुनिया में एक ड्रैगन बर्ड नाम का ट्री पाया जाता है, जिसे काटने से मानो खून निकलता है। इसके अंदर एक लाल रंग का पदार्थ पाया जाता है जो खून की तरह दिखता है, और इसे देखने के बाद हमारा रिएक्शन कुछ ऐसा होता है।